एक बार की बात है, एक घना जंगल था जिसमें एक कौवा और एक चिड़िया रहते थे। कौवा बहुत चालाक था और हमेशा अपने फायदे के बारे में सोचता रहता था, जबकि चिड़िया बहुत मेहनती और दयालु थी। एक दिन जंगल में भयंकर सूखा पड़ा। तालाब सूखने लगे और खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा। चिड़िया ने पहले ही कुछ अनाज जमा कर रखा था, लेकिन कौवे ने कभी भविष्य के बारे में नहीं सोचा था। अब वह भूखा प्यासा इधर उधर भटकने लगा। एक दिन उसने चिड़िया के घर पर ढेर सारा अनाज देखा। उसने सोचा, अगर मैं इस चिड़िया से मांगूंगा तो वह मुझे थोड़ा ही देगी, क्यों न कोई चालाकी की जाए। कौवे ने चिड़िया से कहा, बहन, तुम कितनी मेहनती हो, तुम्हारे पास इतना अनाज है, मुझे भी थोड़ा दो, मैं बहुत भूखा हूँ। चिड़िया ने सोचा, कौवा हमेशा चालाकी करता है, लेकिन मैं इसे भूखा नहीं देख सकती। इसलिए उसने कौवे को कुछ दाने दे दिए। लेकिन कौवा बहुत लालची था। उसने चिड़िया से दोस्ती कर ली और धीरे धीरे रोज अनाज लेने लगा। एक दिन उसने सोचा, अगर मैं चिड़िया के घर में घुसकर उसका सारा अनाज चुरा लूं तो मुझे मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। रात के समय जब चिड़िया अपने घर में सो रही थी, तब कौवा उसके घर में घुसा और अनाज चुराने लगा। तभी चिड़िया जाग गई और उसने कौवे को रंगे हाथों पकड़ लिया। चिड़िया ने कहा, कौवे भाई, मैं तुम्हारी मदद कर रही थी, फिर भी तुम चोरी कर रहे हो। यह ठीक नहीं है। मेहनत करने से ही सुख मिलता है। चिड़िया की बातें सुनकर कौवा बहुत शर्मिंदा हुआ और उसने चिड़िया से माफ़ी मांगी। उसने सोचा, मैंने हमेशा चालाकी से जीने की कोशिश की, लेकिन सच्ची खुशी तो मेहनत में ही है। उस दिन से कौवा मेहनती बन गया और खुद भोजन जुटाने लगा।